जिसके घर में तुलसी का बगीचा होता है, कई पौधे होते हैं, उसको कहीं तीर्थ जाने की जरूरत नहीं, उसका घर तीर्थ है जिसके घर में तुलसी के पौधे हैं। और यमराज कभी उस घर में किसी भी मरने वाले को लेने नहीं आएंगे जिसके घर में तुलसी। लगा लो भैया, तुलसी लगा लो घर में, काहे को यमराज को आने दोगे? सबके घर में तुलसी। कितना सुंदर पहले था, घर में आंगन होते थे और फिर उसमें तुलसी जी, और फिर उसमें 2-4 नर्मदेश्वर शालिग्राम ऐसे, और फिर घर का हर व्यक्ति जल चढ़ाना, प्रणाम करना।